ये मैम हमारे पास में आई थी नेक पेन की शिकायत लेकर के। बेसिकली ये स्टडीज़ ज़्यादा करती हैं बैठ करके, तो उसकी वजह से इनको बैक पेन और नेक पेन की शिकायत थी। और जब हमारे पास में आई थी तो एक्सरे लेकर के आई थी। एक्सरे में जो हमारे C3 C4 है उसका गैप कम हो रखा था और कर्वेचर थोड़ा सा गड़बड़ हो रखा था। फिर हमने इनका मेजरमेंट किया। MRI के लिए बोला मैडम को कि एक MRI कराना है, लेकिन ड्यू टू कोविड की वजह से फिर ये MRI नहीं करा पाई और बीच में ब्रेक हो गया था। वापस से अभी हमारे पास ट्रीटमेंट के आए हैं, पहले से काफ़ी बेटर है। आज हम इनका एक कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे और मैडम का फिर बाद में फिर लगेंगे। आपसे अभी जानना चाहते थे क्या क्या दिक्कत हो गई थी आपको और हमारे पास कैसे आप आए थे? मुझे प्रोलॉन्ग सिटिंग में बहुत प्रॉब्लम होती थी, नेक पेन बहुत ज़्यादा होता है, ज़्यादा गर्दन झुकाने की वजह से वॉमिटिंग भी शुरू हो जाती थी और लोअर बैक पेन भी था। तो और मतलब लेटने में बैठने में बहुत प्रॉब्लम्स होती थी। तो मैं सर के पास आई, मैंने 1 महीने का लगभग ट्रीटमेंट करवाया था, उससे मुझे काफ़ी इम्प्रूवमेंट लगा। और फिर कोविड की सेकेंड वेव आ गई तो मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई, बट आफ्टर दैट अभी मैंने फिर से शुरू किया है और मुझे अराउंड 60 to 70% फ़ायदा महसूस हो रहा है। कोई मेडिसिन वगैरह दी हमने आपको? नहीं, कोई पेन किलर, कोई मेडिसिन? विदाउट मेडिसिन जो अभी हम काम कर रहे हैं उसके ऊपर आपको कैसा लग रहा है, जो अभी इतना रिलीफ आपको मिला, या और भी लोगों को आपने रेफर किया था? कई लोग हमारे पास में आए थे, वो सब लोग ठीक होकर के गए हमारे यहाँ से। तो ये एक नया कॉन्सेप्ट जो हम लेकर के हैं, विदाउट मेडिसिन एंड विदाउट पेन किलर वी आर ट्रीटिंग द पेशेंट एंड विदाउट एनी एंटीबायोटिक और विदाउट एनी मेडिसिन। सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस by treating yourself without medicine and वेरी नाइस, क्योंकि मुझे वैसे भी मेडिसिन खाने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो विदाउट मेडिसिन सिर्फ मतलब थेरेपी के थ्रू आपको इतना रिलीफ महसूस होता है, तो इट्स रियली गुड। बहुत बढ़िया। आज एक मैडम का कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। अभी मैडम बता रहे थे कि थोड़ा सा इनके लोअर बैक में भी पेन आ रहा था, शायद इनकी दादी की तबीयत गड़बड़ है, उनको बैठाने वगैरह में। तो अभी जो हमने कल परसों आपका एडजस्टमेंट किया था उसके बाद से आपको कैसा फील हुआ? उससे मुझे बहुत फायदा हुआ, क्योंकि मैं ऐसे बैठती थी नीचे झुकने में या बैठने में तो बहुत प्रॉब्लम आती थी लोअर बैक में, बट आपने जो कैरोप्रैक्टिस करी उसके बाद मुझे बहुत इम्प्रूवमेंट महसूस। ठीक है, आज हम वापस से एडजस्टमेंट करेंगे। मैम का नेक का भी एडजस्टमेंट करेंगे और लोअर बैक का एडजस्टमेंट करेंगे। एक परमिशन चाहिए मैडम आपसे कि क्या ये वीडियो हम दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? ठीक है, थैंक यू मैम। एकदम आराम से बैठना है आपको, कुछ भी नहीं करना है, जस्ट रिलैक्स।